Hi friends, I'm Anand Panchbhai at Engineers Classes, and we are going to start with the next topic of chapter number 5. And we have not done illustration 15, that 15th illustration, 15th illustration is like this. A circular, then what is written? Circular race center? Racetrack. Oh, racetrack. So a circular racetrack of radius 300 meter. I'm so sorry, but thank you so much to help me. Circular racetrack of radius 300 meter is banked at an angle of 15 degree, you know. I hope you understood. It's like this. It's not this. It's like this. Okay. At 15 degree, it got banked at 15 degree. Yeah. Chalo. Beta pata chalo. If the coefficient of friction between the wheels of the race car and the road is 0.2, calculate optimum speed of the race car to avoid wear and tear on its tire. V0 is equal to RG 10 theta, R is given, G is given, 10 theta is known to us, you can find out optimum speed. And bagasa ka ki we are having the next thing, which is equal to maximum permissible speed to avoid slipping. तो स्लिप ना कर जाए अपना व्हीकल, तो उसके लिए उसका मैक्सिमम स्पीड इससे कैलकुलेट हो सकता है, पता चला दिस वाज कैलकुलेटेड बैंक रोड के लिए, है ना, है ना, आर पता है, जी पता है, म्यूएस पता है, टेन पता है, थीटा पता है, वी नो टेन थीटा, राइट, थीटा पता है इसलिए वी नो एवरीथिंग, सो वी कैन फाइंड आउट दिस मैक्सिमम परमिसिबल स्पीड. क्लियर? डन हुआ कि नहीं हुआ? फाइन, ओके. देन इनर्शियल एंड नॉन इनर्शियल रेफरेंस फ्रेम, सबका सब कुछ बन रहा, ध्यान यहां पे हमने देखा है कि आप लोग जब और आवाज करके दो ना, और आवाज कर, डू दैट, डू दैट. वाह, सच, हु क्वीन ऑफ सरकैज़म, ओके, इट वाज सरकैज़म एट द मोमेंट शी कुडंट अंडरस्टैंड, आई एम सो सॉरी, ओके. सो वेयर वेयर आई वाज ऑन इनर्शियल एंड नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस. सो बेटा, when you and your beloved friend, you know, you both are say driving and you're going on that mast wala long drive, theek hai, fine, to sort out all the issues that you have in between, fine, generally you fight a lot, okay, both of you, so and it's fun to you know, see the girls fight, so it's really nice to see. Anyway, so finally one Friday you decided that you will, you know, find some solution that why the hell we fight a lot, you know. So Hazel started in English, you know, and she said, oh bhai, then Gujarati ma bol, right, mari English ma ladva mate problem that mar gusso hati jaychi English ma. So what happened when you are going to parchal ji to drive karte thi, barabar se one girl was driving, another girl was sitting beside her, and सर पीछे वाली लड़की ने कुछ तो बोला ना, तो आगे वाली की छटकी, तो उसने जोर से ऐसा एक्सेलरेट किया, बराबर पीछे वाली ने आगे वाली को पकड़ा नहीं था, क्या होगा, बुडू, साला आगे वाली लड़की एक्सेलरेट कर रही है, तो पीछे वाली लड़की को भी आगे जाना चाहिए, वो तो पीछू चली गई, समझे कि नहीं समझे, समझे कि नहीं समझे. तो ये तो नॉट डन, आई मीन दिस इज नॉट डन until and unless external force is not applied on a body, right, until and unless the external force is not applied on the body, fine, what will happen? What will happen? It is not going to change its position. Agar wo steady hai to steady rahega, kuch velocity matlab velocity mein continue rahega. To kisi ne wo piche wali ladki ke aise dhakka mara, nahi mara, तो काय को वो गिरी? क्वेश्चन समझ पड़ रहा है कि नहीं समझ पड़ रहा है? क्वेश्चन क्लियर हुआ सबको? सो द थिंग इज दैट इन दैट केस इवन इफ देयर इज नो कॉन्टैक्ट फोर्स, हमने ऐसे फिजिकली जाके उसको धक्का नहीं मारा है, तो तब वो जो धक्का लगता है वो धक्का क्यों लगता है? न्यूटन अंकल ने जो बोला उन सारी चीजों का उल्लंघन हो गया. समझ पड़ा कि नहीं समझ पड़ा? क्लियर? न्यूटन अंकल के फर्स्ट लॉ की तो धज्जियां उड़ गई कि नहीं उड़ गई? फाइन, ओके. सो फॉर डूइंग सच एनालिसिस वी यूज सम मेथड, सम पर्टिकुलर मेथड, फाइन. तो जहां जहां न्यूटन अंकल के लॉज की डिश्किया उड़ जाती है,
फाइन, तो उस फ्रेम ऑफ रेफरेंस को नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस बोला जाता है. एंड यू नो इन अ फ्रेम ऑफ रेफरेंस वेयर द लॉज ऑफ न्यूटन अंकल दे आर ओबेड, तो वहां पे जो भी होगा उसको क्या बोलेंगे हम लोग, इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस. पता चला कि नहीं पता चला, राइट? So inertial and non-inertial frame of reference, the frame of reference in which the Newton's first law is obeyed is called as a inertial of frame of reference, and the one in which it is not obeyed, it is called as a non-inertial reference frame. Is it clear? In a non-inertial frame of reference, we have to consider one more additional force on the body called a pseudo or a fictitious force, FP. Alright, one more force you have to consider, that is called as pseudo force. The force which got exerted on her, fine, is a pseudo force. Is a pseudo force, fictitious force, right? Okay, so that force was what? जादू जैसा force था ना वो, आके लगा के चला गया. The same thing happens, you know, जब हम लोग car drive करते हैं या तो कोई भी vehicle, हम अगर accelerate करें हम भी पीछे जाते हैं. बस में बैठे हो तो बस वाला brake मार जाए, हम आगे चले जाते हैं. फाइन, सारा कोई पीछे वाला धक्का तो नहीं मारता अपन को, समझे कि नहीं समझे? सो दिस इज व्हाट हैपेंस, इट इज कॉल्ड एज स्यूडो फोर्स, फाइन, जो एक्चुअल में होता नहीं है, बराबर, वो रियल नहीं, इमेजिनरी फोर्स है. कैसा फोर्स है? इमेजिनरी फोर्स है. समझ पड़ा कि नहीं समझ पड़ा? डन, ओके. सो ये पक्का डन हो गया. अब आपने कभी देखा है कि आप जब लिफ्ट में जाते हो, जब लिफ्ट ऊपर जाते हो, यू फील लाइक हम भारे हो गए, भारे, समझे कि नहीं समझे? ऐसा होता है कि नहीं होता है? यू फील, कभी लिफ्ट में नहीं बैठा? अच्छा, यार दैट्स द प्रॉब्लम विद ऑल ऑफ अस, यू नो, ट्रस्ट मी, ऐसा है, हमें पता ही नहीं होता है व्हाट इज गोइंग अराउंड, राइट? अपने आसपास जो फिजिकल वर्ल्ड है, वो फिजिकल वर्ल्ड को हमें देखना है, हमें उसे समझना है, फाइन, ठीक है. क्यों शिट नहीं कर रहा बेटा, क्या हुआ? अच्छा डोमिनोज, अच्छा पार्टी, आई आई विल बी पार्ट ऑफ इट, या आई विल बी पार्ट ऑफ इट, यू द वन हु मेड मी डू दैट, ट्रस्ट मी, इट्स माय प्लेजर टू डू सो. ओके, सो व्हाट वी कैन से इज, हम लोग एक्सपीरियंस किया है ना लिफ्ट में, अगर हम बैठे हो तो जब लिफ्ट ऊपर से नीचे आती है, यू फील कि हम लोग थोड़े से लाइट हो रहे हैं, ऐसा है, फाइन, हम लोग ऊपर उठ रहे हैं, हमें ऐसा फील आता है, फाइन, और जब लिफ्ट नीचे से ऊपर जाते हैं, तो वी फील लाइक दिस काइंड ऑफ अ फोर्स व्हिच इज एक्सर्टेड ऑन अस. कभी ट्राई करना, ठीक है. आईआईटीज की लिफ्ट्स आर वेरी गुड, फाइन, आईआईटीज में जो लिफ्ट्स होती है, दे आर बगासा का के अमेजिंग लिफ्ट्स, जिसमें ड्राइव होता है, पूरा मोटर का कंस्ट्रक्शन बहुत अच्छे से सेट किया होता है, कि जर्क फ्री वो स्टार्टिंग होता है. अभी तो खैर बहुत सारी लिफ्ट्स वैसी ही है, फाइन, बट यू विल फील लिटल बिट कि भाई हाँ ये जर्क लगा, शुरू हुआ, हम लोग थोड़ा नीचे फोर्स आ रहा है, यू विल फील दैट, फाइन. तो वो जो फोर्स होता है वो कैसे आता है, तो उसके बारे में थोड़ा सा हमें समझना है. तो लेट्स अंडरस्टैंड दैट पार्ट, कि अगर मैं 100 किलो का, मैं 100 किलो का, मैं लिफ्ट में बैठे रहे, मैं लिफ्ट में बैठे रहे, बराबर, फाइन, 100 किलोग्राम मेरा मस्त वाला है, वेट है, चल. तो मैं ऐसा बोल रहा हूं कि लिफ्ट अगर नीचे से ऊपर जा रही है, ए जितने एक्सेलरेशन, फाइन, देख मैं इस फ्रेम ऑफ रेफरेंस में हूं, हैरान मत कर, मैं इस फ्रेम ऑफ रेफरेंस में हूं, और इस फ्रेम ऑफ रेफरेंस में इस लिफ्ट में मैं ऊपर जा रहा हूं विद द एक्सेलरेशन ऑफ ए, तो मुझ पे एक स्यूडो फोर्स नीचे की डायरेक्शन में लगेगा कि नहीं लगेगा? ऑपोजिट डायरेक्शन लगता है ना, उसने एक्सेलरेट ऐसे किया, वो आगे जा रही तो पीछे वाली पीछे गिर गई, तो उस पे फोर्स ऐसा लगा कि नहीं लगा? समझ पड़ा कि नहीं समझ पड़ा? फाइन, सो अगर एक्सेलरेट इस डायरेक्शन में हो रहा है, तो मुझे इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा. पहले तो एफ इज इक्वल टू एम जी जितना फोर्स तो मुझ पे ऑलरेडी लग रहा था, बराबर ना, एफ इज इक्वल टू एम जी बगा सकता कि उतना फोर्स मुझे ऑलरेडी लग रहा था, और एडिशनल फोर्स कितना लगा? Additional force कितना लगा? So additional force that I have got in this direction, which was MA, समझे कि नहीं समझे? Fine, which was a pseudo force. So I can say that मुझ पे जो net force लग रहा है वो M,
जी प्लस ए हो गया कि नहीं हो गया, क्लियर पता चला। अगर लिफ्ट ऊपर से नीचे आ रही है, अगर लिफ्ट ऊपर से नीचे आ रही है, मैं बैठे लाए और लिफ्ट ऊपर से नीचे आ रही है जितना एक्सेलरेशन से, तो मुझे नीचे लगने वाला फोर्स कौन सा? mg तो है ही, फाइन, बट a नीचे है तो इस पे अब a ऊपर का लगेगा, तो इस पे pseudo force F is equal to ma ऐसा लगेगा कि नहीं लगेगा? So I can say that F is equal to mg minus a जितना फोर्स रहेगा। तो जब लिफ्ट ऊपर से नीचे आती है आई फील कि मैं हल्का हो गया, पता चला कि नहीं पता चला? डन, समझ पड़ा, क्लियर हुआ? डोंट टेक इट अदर वे। चलो, सो नाउ वंस वी हैव अंडरस्टूड दीस टू थिंग्स, तो अब क्या हुआ? अब मैं ना बुर्ज खलीफा पे बैठा हूँ, बराबर ऊपर वाले टॉप ले फ्लोर पे बैठा हूँ, टॉप ले फ्लोर पे, समझ पड़ा, एकदम ऊपर वाले फ्लोर पे बैठा हूँ, और वहां पे साला कोई मेरा दुश्मन था वहां पे, जिसके जिसको मेरी वजह से डोमिनोज में पार्टी अब देनी पड़ रही है, तो उसने क्या किया, उसने क्या किया, मैं साला टॉप फ्लोर से मस्त हवा हवा मस्त से फील करके नीचे आने का सोच रहा हूँ, चलो अब लिफ्ट में जाते हैं, चलते तो नीचे नहीं आ सकते, तो लिफ्ट में बैठा और वो बस देख ही रही, सर लिफ्ट में बैठे कब, और उसने क्या किया, लिफ्ट का दौरड़ा है ना काट डाले। आपने इंग्लिश सो व्हाट हैपेंड, लिसन ऑब्वियसली दिस इज अ हाइपोथेटिकल सिचुएशन, फाइन, इवन शी विश ये उतना इजीली नहीं कटेगा, चलो, सो द थिंग इज, तो अब क्या हुआ कि उसने ये ऊपर का रास्ता काट डाला, अब होगा क्या, वो केबल काटने के बाद मुझे ये कितने, मुझे नीचे कौन सा फोर्स लग रहा है, mg, मुझे तो नीचे mg कितना फोर्स लग रहा है कि नहीं लग रहा है, पता चला कि नहीं पता चला, फाइन, और अब ये फ्री फॉल हो गया कि नहीं हो गया, बेचारा फ्री फॉल, और उसके अंदर मैं भी फ्री फॉल, तो इसमें नीचे जाने का एक्सेलरेशन कितना है, g जितना, फाइन, तो मेरा जो स्यूडो वाला फोर्स लगेगा वो एक्सेलरेशन g कितना होगा, इसलिए मुझे mg जितना फोर्स ऊपर लगेगा। Oh my goodness! F is equal to नीचे लगने वाला mg ऊपर लगने वाला mg, that is equal to zero. लिफ्ट नीचे जब जा रही होगी ना, तो मैं अंदर लिफ्ट में से उड़ जाएगा। समझे कि नहीं समझे? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? डन हुआ। फ्री फॉल के टाइम मेरे पे मुझे ऐसा लगेगा मैं स्पेस में आ गया। समझा? क्योंकि जिस स्पीड से मैं नीचे जा रहा हूँ उसी स्पीड से लिफ्ट भी नीचे जा रही है, तो देर इज नो रिलेटिव मोशन। समझा कि नहीं समझा? क्लियर? डर हुआ कि नहीं हुआ? सो दिस इज द लास्ट एग्जाम्पल दैट वी हैव दैट यू विल सॉल्व ऑन योर ओन, दैट यू विल अंडरस्टैंड, यू नो हाउ टू डू इट, आपको पता चल जाएगा। अब उसमें एक लास्ट केस कि अगर हमारे पास एक ट्रेन है, ट्रेन इस डायरेक्शन में जा रही है, बराबर ट्रेन इस डायरेक्शन में जा रही है, और यहाँ पे एक पेंडुलम लटका हुआ है, क्या लटका हुआ है, पेंडुलम, एलियन आता है ना लास्ट में, नहीं नहीं होया बे, चलो, सो दिस इज अ पेंडुलम, फाइन, सो शुड दिस वीडियो यार, आई शुड नॉट, दिस इज व्हाट पेंडुलम, ओके, तो इसमें नीचे कौन लग रहा है, यानी mg लग रहा है, बराबर, फाइन, ट्रेन इस डायरेक्शन में एक्सेलरेट हो रही है, ट्रेन क्या हो रही है, इस डायरेक्शन में एक्सेलरेट हो रही है, तो उस पे एक सूडो लगेगा, यम्मे, पता चला कि नहीं पता चला, तो हमें पता चला कि यहां पे पेंडुलम पे यहां पे एक्सेलरेशन g है और यहां पे एक्सेलरेशन a है, तो उस पे जो इफेक्टिव एक्सेलरेशन मिलेगा वो इतना मिलेगा, दैट इज g इफेक्टिव, समझ पड़ा कि नहीं समझ पड़ा, क्लियर हुआ? सो g इफेक्टिव कितना हो गया, व्हिच इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ पाइथागोरस अंकल, a है ये g है, सो g स्क्वायर प्लस a स्क्वायर, समझे कि नहीं समझे, क्लियर हुआ, फाइन, अगर ट्रेन रिवर्स डायरेक्शन में जाए तो ये माइनस हो जाएगा, बराबर, कंकोड़ा माइनस हो जाएगा, साला g नीचे लगेगा, a ऐसे लगेगा, तो वापस वही होगा स्क्वायर रूट ऑफ जी स्क्वायर प्लस
ए स्क्वायर, समझे कि नहीं समझे? सही पकड़ा है, सही पकड़ा है, क्लियर, डन, कोई डाउट इसके अंदर? तो यहाँ पे ऑलमोस्ट आपका चैप्टर खत्म हो जाता है, पर इसके बाद का टॉपिक जो है ओनली फॉर इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ है, बट विल बी डूइंग सर्टन थिंग्स बेस्ड ऑन इट एज वेल, सो डोंट वरी अबाउट, प्लीज राइट डाउन।